الحمد لله الحمد لله साहिबे अलम नशरा मसूमे आमना अहमद मुज्तबा
جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا ہدیہ پیش کیا. اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ کر کے ہم سب کا یہاں آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. یاحین ایک کتاب ہے, عربی کی کتاب ہے. علماء نے اس کے اندر ایک روایت نقل کی ہے, ایک واقعہ بیان کیا ہے. آپ کی توجہ چاہوں گا, زیادہ وقت نہیں لوں گا, ذرا توجہ سے جو باتیں کروں گا توجہ سے سنیے گا, انشاءاللہ آپ دلوں میں کے اندر اترتی ہوئی محسوس کریں گے. آپ فرماتے ہیں کہ ایک نوجوان خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا. طواف کرتے کرتے صرف وہ درود پاک پڑھ رہا تھا, اس کے علاوہ اور کوئی دعا نہیں پڑھ رہا تھا. بزرگ فرماتے ہیں میں ان کے پاس آیا, اس سے پوچھا بیٹا کیا تجھے کوئی اور دعا نہیں آتی, جو صرف تو درود پڑھتا جا رہا ہے اس کے علاوہ کوئی اور دعا نہیں پڑھ رہا. کہا دعائیں تو آتی ہیں لیکن میرے ساتھ ایک ماجرا ہوا ہے, اس کی وجہ سے میں درود پڑھ رہا ہوں. کہا بیٹا وہ ماجرا کیا ہے ہمیں بھی بتا. تو کہا میں اور میرا باپ ہم حج کے ارادے سے حج کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلے, لیکن جب راستے میں آئے تو کیا ہوا, میرے باپ کو بخار ہوا. بخار کی وجہ سے میرے باپ کا انتقال ہو گیا. جب میرے باپ کا انتقال ہوا تو میرے باپ کا چہرہ سیاہ ہو گیا, آنکھیں باہر آ گئی, پیٹ پھول گیا. میں بڑا پریشان تھا کہ اب کیا کروں, اس جنگل میں میری کون مدد کرے گا. تو فرماتا ہے وہ نوجوان کہتا ہے رات کو میری آنکھ لگ گئی, میں سو گیا. میں کیا دیکھتا ہوں, ایک ہستی آئی ہے, اس نے نقاب اوڑا ہے, میرے باپ کی میت کے پاس آیا. آ کر اس نے اپنا برکت والا ہاتھ میرے باپ کے چہرے پر رکھا. اس کے ہاتھ کی برکت سے اللہ نے میرے باپ کے چہرے کو دودھ سے بھی زیادہ سفید کر دیا. اس کی ہاتھ کی برکت سے اللہ نے میرے باپ کے چہرے کو دودھ سے بھی زیادہ سفید کر دیا. پھر کہتی ہے اس نے اپنا ہاتھ میرے باپ کے پیٹ کے اوپر رکھا, تو میرے باپ کے پیٹ کے اوپر جب اس کا اس ہستی کا ہاتھ آیا, اللہ نے میرے باپ کے پیٹ کو بھی اصلی حالت پر لے آیا. آپ فرماتے ہیں اب ذرا اگلے جملے سنیے گا, جب وہ ہستی جانے لگے نا, وہ نوجوان کہتا ہے اے آنے والی ہستی, اے حضور ذرا مجھے بتاتے جانا, آپ کو اسی رب کائنات کی قسم ہے جس نے آپ کو یہاں جنگل میں ہماری مدد کے لیے بھیجا ہے. اے میرے آقا و مولا, سلام, ایک بات سن لیجیے گا, میرے ساتھی دوست موجود ہے جہاں سے, انہیں اتنا پتا ہے کہ اگر کوئی اٹھ کے نا ڈسٹرب کرتا ہے تو میں تقریر بھول جاتا ہوں. یہ میں ایک طالب علم ہوں, توجہ کامل چاہتا ہوں, اس لیے میں ابھی طالب علم ہوں تو اتنا برداشت نہیں کر سکتا کہ اس طرح کر سکوں, تو اس لیے آپ نے صرف میری بات سنی ہے, آپ سارے میرے اپنے ہیں. اگر مجھے ضرورت ہوگی تو انشاءاللہ جب وقت آئے گا تو مجھے امید ہے آپ میرے بازو بنیں گے اور آپ میرے ساتھ چلیں گے. جب مجھے ضرورت ہوگی تو انشاءاللہ میں آپ کے پاس بھی آؤں گا, لیکن ابھی میری بات سنیے گا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ جانتے ہیں بہت کچھ عطا کیا ہے, یہ آپ کی محبتیں ہیں, لیکن صرف چند لمحوں کے لیے میری بات سن لیں. تو فرماتے ہیں اس ہستی سے میں نے کہا کہ جو آپ جانے والے, مجھے اسی رب کائنات کی قسم ہے جس نے آپ کو یہاں اس جنگل میں ہماری مدد کے لیے بھیجا ہے, ذرا بتا کے جائیے گا نا آپ ہے کون. تو فرماتے ہیں وہ ہستی میری طرف آئی, انہوں نے اپنے چہرے سے نقاب ہٹایا اور فرمایا بیٹا تو نے مجھے نہیں پہچانا, میں تیرا نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہوں. کہا بیٹا ذرا توجہ سے سننا, بیٹا تیرا باپ بڑا گناہگار تھا, بڑا اس نے گناہ کیے تھے, بڑی نافرمانی کی تھی, لیکن ایک بات ہے یہ مجھ پر درود پڑا پڑتا تھا, یہ درود مجھ پر کثرت سے پڑتا تھا. اے بیٹے اب تیری وساطت سے میرے غلاموں تک یہ پیغام پہنچا دینا کہ جب بھی کوئی میرا امتی جو دنیا میں رہ کر مجھ پہ کثرت سے درود پڑتا ہے, تیرا باپ بھی کثرت سے درود پڑتا تھا, اسے مشکل وقت آ گیا, اس کے موت کا وقت آ گیا, اس کی حالت بدلنے لگی. بیٹا اس نے مجھے پکارا, اس نے مجھے آواز دی, اس نے مجھ سے فریاد کی, بیٹا اب تیری وساطت سے میرے تمام امتیوں کو یہ پیغام دے دینا جو بھی اس دنیا میں رہتے ہوئے مجھ پر کثرت سے درود پڑتا ہے, جب
कि उसे मुश्किल पेश आती है तो मैं अपने गुलाम की फरियाद रसी के लिए पहुंचता हूं, उसकी मुश्किल दूर करने के लिए पहुंचता हूं। तो मैं उसकी मुश्किल दूर करने के लिए पहुंचता हूं। जरो आओ ना बरेली के ताजदार के पास चले, आप ही बताओ ना हजार किताब क्या मुसन्निफ है, हमें जरा हुजूर का इश्क समझाते जाना। मेरे आला हजरत फरमाते हैं उम्मती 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 फरियाद जो करे हाल हजार में, उम्मती फरियाद जो करे हाल हजार में, मुमकिन नहीं कि खैर बशर को खबर ना हो। मेरे इमाम फरमाते हैं ये हो कैसे सकता है कि गुलाम परेशान हो राता को खबर ना हो। आगे देखिए मेरे इमाम ने कसम उठा दी, 1000 किताब का मुसन्नफ यूं ही कसम नहीं उठाता। मेरे इमाम फरमाते हैं वल्ला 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 वो सुन लेंगे फरियाद को पहुंचेंगे, वल्ला वो सुन लेंगे फरियाद को पहुंचेंगे। इतना भी तो हो जो कोई आह करे दिल से, कहा कहा आज भी इस कायनात में अगर कोई ऐसा हो जो मेरे आका को दिल से पुकारे तो मेरे हुजूर आज भी उसकी फरियाद रसी करते हैं। यार अगर समझ ना आए ना तो गाजी अमर चीमा से पूछ लेना कि हुजूर आते हैं या नहीं आते। अगर फिर भी समझ ना आए तो गाजी कुतुबुद्दीन शहीद से पूछ लेना, फिर भी समझ ना आए तो अब के गाजी गाजी मुमताज हुसैन कादरी से पूछ लेना, वो तुझे बताएगा एक बार सिर्फ दिल से आवाज देख दे तेरी मदद के लिए तेरी फरियाद के लिए आज भी मेरे आका मौला यहाँ पर तशरीफ ले आएंगे। यार जरा और आसान करके समझाता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला कुरान में इरशाद फरमाता है सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, मैंने अपने बंदाए खास को सैर करवाई। मालिक कितनी देर में मेरे हुजूर फरमाते हैं कुंडी खेल रही थी, मिराज की रात क्या था, कुंडी खेल रही थी, बिस्तर गर्म था, पानी चल रहा था, तो हुजूर फरमाते हैं मैं रब से मुलाकात करके वापस भी आ गया। आप जरा जो नुक्ता यहाँ समझाना चाहता हूँ इसको समझिएगा। यार जरा मुझे समझाते जाना, एक ताला बिल्ला बोले कि मेरी बात सुनना। बताओ यार जब बंदा सैर करता है रास्ते में बड़ी हसीन चीजों को भी देखता है, रुक रुक के आने वाले नजारों को भी देखता है, जो नजारा अच्छा लगे उसे देखता है, क्योंकि वो सैर कर रहा है सफर नहीं कर रहा। सफर जल्दी जल्दी किया जाता है क्योंकि सफर में बड़ी मुश्किलात होती हैं, लेकिन यहाँ क्या है, क्या किया जा रहा है, सैर की जा रही है, और सैर में रास्ते में आने वाले जो मकाम होते हैं उन्हें देखा भी जाता है। अब जरा तवज्जो से सुनिएगा, जब मेरे हुजूर का उम्मती परेशान होता है तो मेरे हुजूर फिर सैर करके नहीं आते, सफर करके आते हैं। तो यार मुझे जरा बताना, इस गुलाम को जरा समझा के जाना, जिसकी सैर का ये आलम है कि कुंडी भी हिल रही हो, पानी चल रहा हो, बिस्तर गर्म हो, तो वो रब से मुलाकात करके भी वापस आ जाए, तो मुझे समझाना, जरा दिल पे हाथ रख के मुझे समझाओ कि यार फिर जब वो मुस्तफा अगर उनकी सैर का ये आलम है, जब उसका गुलाम परेशान होगा फिर हुजूर सैर करते नहीं सफर फरमाते हैं। बताओ ना जब हुजूर अगर सैर करते हुए इतनी जल्दी आ सकते हैं तो जब गुलाम परेशान होगा उसकी फरियाद के लिए फिर कितनी जल्दी तशरीफ लाएंगे। यारा मुझे यहाँ समझा के चलना कि अगर हुजूर के सैर का ही आलम है फिर हुजूर के सफर का आलम क्या होगा, जब उम्मती परेशान हो फिर हुजूर सैर नहीं फरमाते सफर फरमाते हैं। तो इसलिए कभी भी मेरे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम के बारे में कोई भी ऐसा ख्याल ना लाना। यार एक बात जरूर याद रखना, हमें छेड़ने वालों हुजूर का खाते हो और हुजूर को ही बोलते हो, जरा सिर्फ इतनी बात समझ लेना, सुनो मुझे ना छेड़ो मेरा है कोई जहां में, मैं अभी पुकार लूंगा नहीं दूर मदीना। दुश्मनों मुझे ना छेड़ो मेरा है कोई जहां में, मैं अभी पुकार लूंगा नहीं है दूर मदीना। याद रखना मेरे हुजूर को आते हुए वक्त नहीं लगेगा, मुझे आवाज देते हुए वक्त लगेगा, मेरे मुस्तफा को अल्लाह की कुदरत कामला से आते हुए वक्त नहीं लगेगा। तो ये हुजूर अलैहिस्सलाम की शान है। अब मैं अपने मौजू की तरफ आता हूँ। मैंने आयत करीमा
तिलावत की थी, रब कायनात ने इरशाद फरमाया वरफाना लका ज़िक्र महबूब, मैंने आपका जिक्र आपकी खातर बुलंद कर दिया है। माली गुलाम हाथ जोड़ के अर्ज करता है या अल्लाह जरा बता तो सही, तूने अपने महबूब के जिक्र को कितना बुलंद किया है जमीन से लेकर पहाड़ों तक। फरमाया नहीं इससे भी ऊंचा। माली कितना? एक आसमान। फरमाया नहीं इससे भी ऊंचा। मालिक दो आसमान। फरमाया नहीं इससे भी ऊंचा। मालिक सातवां आसमान। फरमाया नहीं इससे भी ऊंचा। मालिक सिदरतुल मुंतहा। फरमाया इससे भी ऊंचा। अर्शे मौला। फरमाया इससे भी ऊंचा। मालिक गुलाम की अकल आजीज आ गई है, जरा तू बता ना कितना अपने महबूब का जिक्र बुलंद किया है। आओ जरा ना काजी अयाज के पास चलते हैं। हुजूर आप ही बड़े आशिक रसूल हैं, आपने भी शफा शरीफ लिख के हमें तोहफा दिया है, जरा हमें समझा जाइए ना, हमें समझ नहीं आ रही कितना महबूब का जिक्र बुलंद किया। आप फरमाते हैं आओ मैं समझाता हूँ। फरमाया इस वारफाना लगा जिक्र की तशरीह करते हुए शफा शरीफ में फरमाता है उलमा के कदमों की खाक से मैं अदना हूँ लेकिन तवज्जो चाहूंगा, अगर मैं भूल जाऊँ तो मुझे जरूर बताना या देखना। फरमाया काजी अय्याज़ फरमाते हैं रब यहाँ ये फरमाता है जाल तू का महबूब, मैंने आपके जिक्र को बना दिया जाल तू का जिक्र, आपके जिक्र को मैंने आपको एक जिक्र बना दिया, एक जिक्री अपने जिक्र से एक जिक्र बना दिया महबूब, आप मेरा एक जिक्र है। मालिक अब अगर जिक्र बना दिया तो फिर क्या होगा? फरमाया अब क्या होगा? फमन जकरा का जो भी मेरा जिक्र करेगा, जकरानी महबूब उसने तेरा जिक्र किया। तो मालिक असल में फरमाया बात ये समझ लो, जो मेरा जिक्र करेगा वही मेरे महबूब का भी जिक्र करेगा, जो मेरे महबूब का जिक्र करेगा वही मेरा भी जिक्र करेगा, मैंने अपने जिक्र को ही महबूब का जिक्र बना दिया। मालिक जरा और आसान, अभी भी समझ नहीं पाए, अकले नाकिस है। फरमाया जरा चलो ना और समझा देता हूँ, अब आओ ना जरा कुरान की तहदीस में चलते हैं। मालिक जरा बता दे उन्हें कितना महबूब का जिक्र बुलंद किया है। फरमाया आगे जरा पहले एक हदीस कुदसी सुनते जाइए। फरमाया महबूब का जिक्र इतना बुलंद किया इजा ज़ुकिरतु ज़ुकिरता माईया, कहा महबूब जहाँ भी जिक्र मेरा होगा वहाँ जिक्र तेरा होगा, जहाँ भी जिक्र मेरा होगा वहाँ भी जिक्र तेरा होगा, कहा महबूब अजान मेरी नमाज के लिए होगी लेकिन जिक्र तेरा होगा, इकामत मेरे लिए होगी लेकिन जिक्र तेरा होगा, नमाज मेरी इबादत होगी लेकिन जिक्र तेरा होगा, क्यों? मैंने फरमाया इजा ज़ुकिरतु ज़ुकिरता माईया, महबूब जहाँ जिक्र तेरा वहाँ जिक्र मेरा भी होगा। अब बंदा हाथ जोड़ के अर्ज करता है जरा आप कुरान पढ़ते हैं, रब फरमाता है युसब्बिहुल्लाहि मा फिस समावाति वा मा फिल अर्ज, इस कायनात का जर्रा जर्रा जिक्र खुदा करता है। उधर रब फरमाता है इजा ज़ुकिरतु ज़ुकिरता माईया, महबूब जहाँ जिक्र तेरा वहाँ जिक्र मेरा, यहाँ रब फरमाता है कायनात का जर्रा जर्रा जिक्र खुदा करता है। तो मुझे फिर कहने दो जहां तक खुदा की खुदाई है, जहां तक खुदा की खुदाई है वहां तक मुस्तफा की मुस्तफाई है, ना पता खुदा की खुदाई कहां तक, ना पता मुस्तफा की मुस्तफाई कहां तक, ना खुदा की खुदाई की कोई हद है ना मुस्तफा की मुस्तफाई की कोई हद है। चहचहाना ये बहते झरने ये जो हमें नजारे दिख रहे हैं, फरमाया महबूब कुल मन अलैह फान, हर चीज फना हो जाएगी, कोई चीज बाकी नहीं रहेगी। मालिक जरा बता बाकी क्या रह जाएगा? फरमाया अगर बाकी रहेगा वह यबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, अगर कोई चीज बाकी रहेगी तो तेरे रब का जलाल बाकी रह जाएगा। इसके अलावा महबूब ये चिड़ियों का चहचहाना हर चीज फना हो जाएगी। फरमाया मेरे महबूब के गुलामों जब इस कायनात के अंदर कोई चीज नहीं रहेगी कुल्लु मन अलैह फान, हर चीज फना हो जाएगी। आगे जरा कुरान पढ़ते हैं, रब इरशाद फरमाता है इन्नल्लाहा व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी, कहा ऐ लोगों मैं और मेरे फरिश्ते हुजूर पर दुरूद भेजते हैं। फरमाया समझो जरा कि जिस वक्त इस कायनात में कुल्लु मन अलैह फान कोई चीज बाकी नहीं रहेगी, वयबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, तेरे
मेहरबानी तेरे रब की जात का की होगी। तो कहा तो कहा महबूब तेरा जिक्र इतना बुलंद किया है, उल्लुमन अलैहा फान कोई चीज बाकी नहीं रहेगी। तो फरमाया उस वक्त क्या होगा, वयम का वज रब्बी का जुल जलाल व इकराम, तेरे रब का जलाल बाकी रह जाएगा और कोई चीज बाकी नहीं रहेगी। लेकिन जब मुझे खुदा कहने वाला कोई नहीं होगा, महबूब इतना तेरे जिक्र को बुलंद किया है, जब मुझे खुदा कहने वाला कोई बाकी नहीं होगा उस वक्त तुझे मुस्तफा कहने वाली तेरे रब की साथ बाकी होगी। इतना बुलंद किया है तेरे जिक्र को, जिदा जिक्र खुदा बुलंद करे तेरा जमया इस रूप बंद करे, इस जिक्र का हाफिज आप खुदा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह। तो इस जिक्र का हाफिज आप खुदा है। आप देख रहे हैं हर साल जिक्र में तरक्की हो रही है, कम नहीं हो रहा, क्यों? सीमा मेरे रब ने लिया है। अब जरा आपकी तवज्जो चाहूंगा, जरा ये भी बताता जाऊं कि जिस रसूल का हम मिलाद मना रहे हैं वो रसूल सोना कितना है, उसका हुसन क्या है। तो चलो ना जरा उनके दर पे ना चले जिन्होंने मेरे मुस्तफा को देखा है, उनकी बारगाह में हाथ जोड़ते हैं। हुजूर आपने तो हमारे आका व मौला को देखा है ना, जरा गुलामों के सीने में भी ठंड पड़े, हमें बताओ ना हमारे हुजूर कैसे थे। आओ जरा मिश्कात शरीफ पढ़ता हूँ। हजरत सैयदना आपने सुरख रंग का जुब्बा ज़ेबे तन किया, सुरख रंग का जुब्बा पहना था, आप भी तशरीफ फरमा थे। फरमाते हैं मैं कभी चौदहवीं के चांद को देखता, कभी आमिना के चांद को देखता, कभी चौदहवीं के चांद को देखता, कभी आमिना के चांद को देखता, मैं ये सोचने लग पड़ा कि जरा मेरे दिल मुझे बता ना ये चौदहवीं की रात का चांद सोना है या आमिना का चांद सोना है। मुझे क्या हुआ, फरमाते मैं सोच रहा था फाइजा हुआ अहसनो इन दिन मिनल कमर। तो फरमाया फिर मेरे दिल ने फैसला कर दिया ये आसमान का चांद नहीं बल्कि आमिना का चांद सोना है, बल्कि आमिना का चांद सोना है। आओ ना जरा शेरे खुदा के पास चलते हैं, है भी शेरे खुदा और हुसन भी बयान किया तो शेरों जैसा क्या फरमाते हैं। फरमाते आओ ना मैं बताता हूँ, यकूलु नाइलुहु जो भी मेरे हुजूर को देखेगा यकूलु नाइलुहु उसे कहना पड़ेगा क्या, लम अरा कबलहु भला बाद मिसलहु, या रसूल अल्लाह जो भी आपको देखेगा उसे ये कहना पड़ेगा ना आप जैसा सोना कोई पहले मैंने देखा, ना आप जैसा सोना कोई बाद में देखूंगा। हजरत हसन पास खड़े थे, फरमाया देखते भी कैसे, अगर किसी माँ ने जन्म दिया होता तो देख देना खुदा ने उस सच्चाई पर छड़िया जिदे विच मोहम्मद नु तालिया सी, हसीना जमीना का मुंह मोड़ दिता, मोहम्मद बना के कलम तोड़ दिता। तो कहा अगर किसी माँ ने वैसा जन्म दिया होता तो देखते ना, किसी माँ ने वैसा जन्म ही नहीं दिया। चलो हजरत हसन की बात आई है, आपसे पूछ लेते हैं, आप बताओ ना हुजूर कैसे थे, आपको सना खाने मुस्तफा हैं, बताइए ना हुजूर कैसे हैं। फरमाते हो मैं बताता हूँ, वसम मिनका लम तरकत दुआइनी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी आंखों ने आपसे हुसीन देखा नहीं है। वसम मिनका लम तरकत दुआइनी वअजमल मिनका लम तलिद निसाओ, फिर कहते हैं या रसूलल्लाह देखता भी कैसे, किसी माँ ने जन्म दिया होता तो देखता ना। वसम मिनका लम तरकत दुआइनी वअजमल मिनका लम तलिद निसाओ कअन्नका कद खुलिकता कमा तशाओ, कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा आपने चाहा वैसा आपको खुदा ने बना दिया। कादना का कद खुलिकता कमा तशाओ खुलिकता मुबर्रा मिन कुल्ली ऐब, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने आपको बगैर ऐब के पैदा किया है। अब मैं फिर उनके जहनों पे ये दस्तक देना चाहूंगा, यार बगैर ऐब के नबी नहीं मानते हो और फिर ये कहते हो कि दीवार के पीछे का पता नहीं है, यार तुम कैसे नबी के दीवाने हो, कैसे नबी का कलमा पढ़ते हो जिन्हें तुम्हारी हालत का भी पता नहीं है। तो यार ये मत समझना ऐसे, आओ दराज़
चिश्ती ने कहा महबूबा ते नुक्ता चीनी जरा करन तू बाज नहीं आता, महबूबा ते नुक्ता चीनी जरा करन तू बाज नहीं आता, असल मुनाफक जानी उसनू वो झूठा प्यार जताऊंगा। सानू दस्या इश्क ने मुफ्ती ने जरा मुड़ मुड़ के फरमाऊंगा आजम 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 जिथे दिल लग जावे उथे ऐब नजर नहीं आऊंगा, जिथे दिल लग जावे उथे ऐब नजर नहीं आता। आओ जरा उम्मुल मोमिनीन की बारगाह में चलते हैं, आप तो उम्मुल मोमिनीन है, मोमिनों की माँ है, आप भी तो बताओ ना मेरे हुजूर कैसे थे, हमें भी तो पता चले, हमें बताओ हमारे हुजूर का हुस्न बताओ। तो फरमाती आओ उम्मुल मोमिनीन आयशा सदीका रदी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, सहरी का वक्त था, मैं कोई कपड़ा सी रही थी, मेरे हाथ में सुई थी, जब मैं कपड़ा सी रही थी तो क्या हुआ मेरे हाथ से सुई गिर गई, चिराग भी बुझ गया, चिराग गुल हो गया। तो फरमाते हैं इतनी देर में रहमतिल आलमीन सिराजुल मनीर वाली रोशनी वाले मेरे मुस्तफा कमरे में तशरीफ लाए तो क्या हुआ फतबयनतिल इबरातु बिशुआई नूरी वजही। तो फरमाती हैं हुजूर अली सलातो सलाम के चेहरे की रोशनी की शुआओं से सारा घर रोशन हो गया। फिर क्या फरमाती हैं फतबयनतिल इबरातु बिशुआई नूरी वजही। तो फरमाती हैं मैंने हुजूर अली सलातो सलाम के चेहरे अनवर के नूर की रोशनी से अपनी घुमी हुई सुई उठा ली। मिलाद अल्लाह तबारक व तआला ने भी मनाया है, मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम ने भी मनाया है, और हुजूर के सहाबा ने भी मनाया है, औलियाए सालिहीन ने भी मनाया है। मेरी गुफ्तगू का एक असूल रहता है, जहां भी करूँ जिस बात को करूँगा उसका जुम्मादार होगा, जो बात करूँगा जुम्मादार होगा। आप जानते हैं कि इतनी जल्दी में इतने हवाले जिक्र नहीं किए जाते, अल्हम्दुलिल्लाह जो हदीस बयान करूंगा एक हवाले से नहीं पांच पांच सात सात हवालों से वो हदीस में आपको दिखा भी सकता हूँ। सबसे पहले आइए हुजूर सैयदी आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अपना मिलाद मनाया है, और ना जरा इमाम जलालुद्दीन सियूती शाफई रहमतुल्लाहि तआला अलैहि की बारगाह में चलते हैं, और इस हदीस को मेरे पास जो सात और आठ हवाले इसके अलावा भी मौजूद है। आप फरमाते हैं जब आपने फरमाया मेरे नसीब मिलाद की दलील ये है, आप फरमाते हैं जब हुजूर अलैहिस्सलाम मक्का से हिजरत करके मदीने पर गए, मदीने गए तो वहाँ आपने बकरे ज़िबा किए और अपनी विलादत की खुशी में लंगर पकाया और अपने गुलामों को खिलाया। क्या किया? लंगर पकाया और अपने गुलामों को खिलाया। अब यहाँ बाज़ उलमा ने फरमाया कि यहाँ से मुराद अकीके का खाना था। जरा इमाम जलालुद्दीन सियूती फरमाते हैं अकीका तो खाने जिंदगी में एक बार होता है, लेकिन जरा इससे आगे आइए ना, मुझे बताइएगा, आप सारे समझदार हैं, मुझे बताना कि जो अकीके का खाना होता है वो विलादत की खुशी में होता है या वफात में होता है? अकीके का खाना किस लिए होता है? विलादत की खुशी में होता है। जो वलीमे का खाना होता है वो शादी की खुशी में होता है। इसी तरह चाहे तुम अगर अकीके का खाना मानो या तो विलादत के मुस्तफ़ा का खाना मानो, ये खाना किसका था? हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत का खाना था, और हुजूर ने ये खाना बना के हमारे लिए हमारे गुलामों के लिए इस अमल को सुन्नत करार दे दिया, और फिर इस अमल में हमें अजर भी अता फरमाया। सही बुखारी में किताबुन निकाह उसमें हदीस मुबारका मौजूद है कि अबू जहल जब हुजूर अलैहिस्सलाम के विलादत हुई तो इसने अपनी शोएबा लोंडी को भेजा कि जाओ मेरे भाई के घर जाओ, जो विलादत हो तो मुझे आकर वही खबर सुनाना। मुख्तसर कराम शोएबा आई, उसने कहा कि अल्लाह ने तेरे भाई को बेटा दिया है। अबू जहल ने क्या किया, उंगली के इशारे से कहा तू आजाद है। ये जब मरा तो एक साल के बाद हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को मिला तो आपने पूछा कि तू कुफर में मरा है, तो मरने के बाद तेरे साथ क्या माजरा हुआ है? तो इसने कहा कि आपसे बिछड़ कर मुझे कोई खैर नहीं मिली, हाँ एक बात जरूर है, मैं तो उसी वक्त का अजाब में गिरा हूँ, लेकिन एक बात जरूर है कि जब भी सोमवार का दिन आता है तो मेरे अजाब में भी तख़फ़ीफ़ कर दी जाती है, कम कर दिया जाता है, और मेरी उंगली से पीने के लिए मुझे ठंडा पानी मिलता है जिससे मुझे राहत मिलती है। अब मैं आपके जहनों पर फिर दस्तक देने लगा हूँ, जरा तवज्जो से सुनिएगा यार, ऐसा काफर जिसकी मुसब्बत में अल्लाह ने कुरान की पूरी सूरत नाज़िल कर दी
पूरी सूरत ही नाजल कर दी। अगर वो सिर्फ हुजूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का नबी समझकर नहीं बल्कि अपने भाई का बेटा समझकर खुशी करे तो फिर भी अल्लाह उसके अजर को जाया नहीं करता। हालांकि काफिर है लेकिन काफिर का अल्लाह खुद फरमाता है कोई अजर भी काबिले कबूल नहीं है क़यामत के दिन। लेकिन मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने की जो नेकी थी अल्लाह फिर भी इसे जाया नहीं कर रहा। यार जरा दिल पे हाथ रख के बताना, एक काफर जिसकी मुजम्मत में अल्लाह पूरी सूरत नाजर कर दे अगर वो मेरे हुजूर का मिलाद हुजूर को हुजूर समझ कर नहीं बल्कि अपने भाई का बेटा समझ कर मनाए तो रब उसका भी अजर को जाया नहीं करता। तो जो मुस्तफ़ा के गुलामों के हुजूर का मिलाद मनाए अल्लाह उनको क्या अजर अता फरमाएगा। तो ये याद रखिएगा अल्लाह अपने महबूब का मिलाद मनाने वालों को अजर अता करता है। अब मैं बात की सारे बातें छोड़ रहा हूँ, एक बात आपसे करने जा रहा हूँ, इसे जरा तवज्जो से सुनिएगा। कहते हैं कि मिलाद किसने मनाया, तो एक हदीस पढ़ देता हूँ। हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, आप फरमाते हैं रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सहाबा के एक महफिल पर तशरीफ लाए। इन्ना खरजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, हुजूर अलैहिस्सलाम अपने खैमे से बाहर तशरीफ लाए तो फिर सहाबा फरमाते हैं हुजूर हमारे पर तशरीफ लाए तो क्या पूछा, फरमाया मा अजला सकू, फरमाया मेरे सहाबा जरा मुझे बताओ तुम्हारी इस महफिल सजाने का मकसद क्या है। मा अजला सकू, तुम यहाँ किस लिए बैठे हो, हम भी महफिल सजाए बैठे हैं ना। तो हुजूर ने पूछा मा अजला सकू, किस लिए महफिल सजाई बैठे हो, तो कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। सहाबा का जवाब सुनिए, अर्ज करते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हम यहाँ इसलिए बैठे हैं कि अल्लाह का शुक्र अदा करें कि उसने हमें दीन इस्लाम अता किया व मन्ना अलैका बिका, और आपको भेजकर हम पर एहसान किया, इस बात पर हम अल्लाह का शुक्र भी अदा कर रहे हैं और उसका जिक्र भी अदा कर रहे हैं, उसका जिक्र भी कर रहे हैं और उसका शुक्र भी कर रहे हैं। तो आप देखिए जो आगे मामला हुआ वो मोहब्बत में तब्दील हुआ। मेरे हुजूर फरमाते हैं सहाबा अल्लाहुम्मा अजलसकुम इल्ला नाइक, कहा ऐ मेरे सहाबा इस बात पर कसम दे सकते हो कि यहाँ बैठने का तुम्हारा और कोई मकसद नहीं, सिर्फ इसलिए बैठे हो कि अल्लाह ने जो आपको दीन इस्लाम दिया व मन्ना अली कभी का और मुझे भेज कर जो आप पर एहसान किया इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हो। कहा या रसूलल्लाह अल्लाहुम्मा अजलसना इल्ला ज़ालिक, हम इस बात पर कसम देते हैं कि इसके अलावा हमारा और कोई मकसद नहीं, ये जो अल्लाह ने आपको भेजकर हम पर एहसान फरमाया इस बात पर हम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। तो फिर हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तो अच्छा सहाबा, फरमाया सहाबा मैंने जो तुमसे कसम ली थी ना इसमें कोई मुझे शक नहीं था, तुम पर शक नहीं था, लेकिन माजरा ये था, मामला ये हुआ कि मैं हुजरे में तशरीफ फरमा था, क्या हुआ फ़ैन्ना महातानी जिब्रील अलैहिस्सलाम, तो फरमाते हैं मेरे पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने मुझे खबर दी इन्नल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला युबाहिकु बिकुमुल मलाइका, कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आपके सहाबा जो ये महफिल सजा के बैठे हैं जो उनका ये मकसद है कि आपको अल्लाह ने भेज कर इन पर एहसान किया ये इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं, तो कहा या रसूलल्लाह अल्लाह इस बात पर युबाहिकुमुल मलाइका, अल्लाह तुम आपके सहाबा के इस अमल पर फरिश्तों में फख्र फरमा रहा है, तो आपके इस अमल पर फरिश्तों पर फख्र फरमा रहा है। तो हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम का मिलाद कुरान और हदीस से भी साबित है। खाना काबा का जो गुलाफ है आप किसी को शायद इलम में हो कि उसमें कितनी लागत आती है, ये कहा जाता है ना कि मिलाद के ऊपर क्यों इतना खर्चा करते हो, इसकी वजह क्या है, उनसे ये बात जरूर पूछना कि यार बताओ जो इतना महंगा गुलाफ पुराने खाना काबा पर चढ़ाया जाता है गालिबन 670 किलोग्राम खालिस रेशम इस्तेमाल होता है, 670 किलोग्राम
خالص ریشم استعمال ہوتا ہے اور 150 کلو گرام سونے چاندی کے دھاگے استعمال ہوتے ہیں۔ یار اب ذرا ان سے یہ سوال کرنا، جو کہتے ہیں وہ عمل کرنا جو حضور نے کیا تھا، دوسرا عمل نہ کرنا جو صحابہ نے نہیں کیا وہ نہ کرنا۔ اب میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، یار مجھے بتانا ضرور، کیا میرے آقا و مولا نے اتنا مہنگا غلاف قرآن خانہ کعبہ پر چڑھایا تھا، حضور کے صحابہ نے چڑھایا تھا؟ تو وہ کہیں گے نہیں۔ لیکن ماجرا یہ ہے کہ ہم یہاں پر خانہ کعبہ کی شان دکھانا چاہتے ہیں، خانہ کعبہ کا مقام دکھانا چاہتے ہیں۔ تو میں ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہوں، اس سے ضرور پوچھنا، یار اگر خانہ کعبہ کی شان دکھانے کے لیے، اس کا رتبہ و مقام دکھانے کے لیے، کیونکہ جو بھی ایک بار اس گھر کے دیکھے تو اسے یہ پتہ چلے کہ کائنات کے اندر اس کے علاوہ اس جیسا کوئی اور گھر کوئی نہیں ہے، تاکہ اسے خانہ کعبہ کی شان و شوکت کا پتہ چلے۔ تو یار میں ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہوں، مجھے بتاؤ یار، خانہ کعبہ کو جو عزت و مقام ملا ہے کس کی وجہ سے ملا ہے؟ یہ تو وہ کعبہ ہے جس وقت میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہو رہی تھی، یہ تو میرے مصطفیٰ کے گھر کی طرف جھکے جا رہا تھا۔ یار مجھے بتاؤ نا، اس خانہ کعبہ کو تو میرے مصطفیٰ نے بتوں سے پاک کیا، اس خانہ کعبہ کو شان و شوکت میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے ملی۔ تو یار اس خانہ کعبہ کی اگر شان دکھانے کے لیے کروڑوں کھڑگوں کا یہ خرچہ کرنا جائز ہے، تو پھر جو کعبے کا بھی کعبہ ہے، جس کے بارے میں بریلی کے تاجدار نے کہا، حاجیوں آؤ، حاجیوں آؤ، شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے ہو، اب کعبے کا بھی کعبہ دیکھو۔ تو یار اگر کعبے کے لیے اتنا خرچہ کرنا جائز ہے، تو پھر کعبے کے لیے بھی جو اتنا خرچہ کرنے نہ کیوں جائز نہیں ہو سکتا؟ اس لیے کبھی بھی میلاد مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں دلوں میں کوئی بات مت لانا۔ اگر پوچھو میلاد کس کو منانا چاہیے، میلاد اس باپ کو منانا چاہیے جس کا بیٹا خود اسے جا کر منڈی میں فروخت کرتا تھا، لیکن میرے مصطفیٰ کے قدم اس کائنات میں لگے تو میرے مصطفیٰ نے فرمایا، اوے اپنے باپوں کو بیچنے والوں، میں نے جو جنت ہے ساتوں آسمانوں پر، اس کا جو دروازہ ہے وہ تمہارا باپ ہے، اور یار اس ماں کو میلاد منانا چاہیے جس کو اس کا بیٹا خود منڈی میں کھڑا کر کے فروخت کرتا تھا اور کہتا تھا، اور میری ماں بھی جوان ہے، تمہارا یہ بھی کام کر سکتی ہے۔ یار میلاد اس ماں کو منانا چاہیے۔ جب میرے مصطفیٰ آئے تو میرے مصطفیٰ نے فرمایا، اور لوگوں اور ماؤں کو بیچنے والوں، جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ یار اس بیٹی کو میلاد منانا چاہیے جسے میرے مصطفیٰ کے آنے سے پہلے زندہ دفن کیا جاتا تھا، لیکن میرے مصطفیٰ آئے تو فرمایا، لوگوں تم اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کرتے ہو، لیکن میری بیٹی فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ یار اس بیٹی کو میلاد منانا چاہیے جسے حضور قیامت سے پہلے زندہ دفن کیا جاتا تھا، لیکن اب کیا ہوا، میرے مصطفیٰ آئے، اب کیا ہوا کہ باپ جب بیٹی کی شادی کر دیتا ہے، وہ اپنے مہکے وہاں سسرال چلی جاتی ہے، بیٹی بتائے بھی کچھ نہ، لیکن بیٹی کا لہجہ ٹوٹا ہوا ہو، باپ سمجھ جاتا ہے، باپ کو سکون نہیں آتا، باپ اپنے بڑوں سے، اپنے پیروں سے جا کر کہتا ہے، حضور دعا کیجئے گا، آج بیٹی کا فون آیا تھا، اسے لگتا ہے اس کے سسرال میں کوئی مسئلہ ہے، وہ پریشان تھی، اس کا لہجہ ٹوٹا ہوا تھا۔ یار مجھے بتا، یہ وہ باپ تھا جو زندہ دفن کرنے کے بعد خوشی سے چین کی نیند آنکھ آنکھ سو جاتا تھا؟ آج اس کی بیٹی نے اسے کہا بھی کچھ نہیں، کہا بھی نہیں، بابا میں پریشان ہوں، لیکن بیٹی کا لہجہ ٹوٹا ہوا تھا، لیکن باپ کو چین نہیں آ رہا۔ تو یار اس بیٹی کو میلاد منانا چاہیے جس کے لیے میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کر ان کے دلوں میں انہیں عزت دی، کہیں بیٹی کے روپ میں عزت دی، کہیں بہن کے روپ میں عزت دی۔ یار وہ بھائی جو زندہ دفن کرنے کے بعد خوشی سے رہتا تھا، لیکن آج کیا ہے، فیکٹریوں میں اوور ٹائم لگا رہا ہے، اسے پوچھو یار ابھی تو انہیں اپنی ٹائم پورا کر کے آیا ہے، پھر اوور ٹائم کیوں لگا رہا ہے؟ کہتا یار اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ میں نے ابھی اپنی بہن کی شادی کرنی ہے، اپنی بہن کے ہاتھ پیلے کرنے ہیں۔ یار میں آپ سے سوال کر رہا ہوں، میلاد اس بیٹی کو منانا چاہیے؟ یار یہی بھائی تو زندہ دفن کرنے کے بعد چین کی نیند سو جاتا تھا، آج یہ اپنی
के दांव में लगा रहा है, डबल डबल भाग लगा के ये मजदूरी कर रहा है। मिलाद उस बहन को मनाना चाहिए जिसका भाई, जिसके भाई के दिल में आज मेरे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की विलादत की वजह से ये जज्बात रखे गए। या मिलाद ईद को मनाना चाहिए, या मिलाद उस औरत को मनाना चाहिए जिन्हें आने से मेरे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम के आने से इज्जत मकाम मिले हैं। अगर अब तुम ऐसी औरत को, ऐसी माँ बहन बेटी को जब कहोगे ये देख मैंने इतनी किताबें उठाई हैं, मैं तुझे मिलाद ना मनाने के ऊपर दलीलें दिखाऊंगा, ये देख मेरे पास इतनी दलीलें हैं, मैंने इतनी बड़ी किताबें उठाई हैं, देख मैं कुरान से दलीलें लेके आया हूँ, मैं वहां से दलीलें लेके आया हूँ, तो वो बहन क्या कहेगी, जा दूसरी तरफ मुंह कर, मैं तो वो औरत थी जिसे जमाने में कोई कबूल करने वाला नहीं था, मुझे तो इज्जतें मिली, मुझे जो मकाम जो रिफतें मिली है वो मेरे मुस्तफा की वजह से मिली है, मैं मुस्तफा का मिलाद जरूर मनाऊंगी। तो मेरा ख्याल है कि इस औरत को, उस औरत को मिलाद के ऊपर किसी दलील की जरूरत नहीं रहेगी, उस बात को किसी मिलाद पर, इस मिलाद मुस्तफा पर किसी दलील की जरूरत नहीं रहेगी। अल्लाह तबारक व तआला से मेरी दुआ है, रब्बे कायनात अपने जर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका करके इस पूरी बस्ती पर अपना फजल करम फरमा।